हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आई है किया सोनेट। इस गाड़ी के अंदर इंजन जैक लाइट आई हुई थी और गाड़ी की पिकअप लो थी, ठीक है। तो उसके बाद हमने इसमें डायग्नोस किया, तो स्कैनर लगा के, तो इसमें O2 सेंसर सिग्नल स्टक रिच बैंक 1 सेंसर 1 का कोड आ गया, ठीक है। तो इसके अंदर अभी इसको डायग्नोस करेंगे, ठीक है। DTC के अंदर हमें ये मिला है, जो कैटलिक के ऊपर जो ऊपर वाला सेंसर होता है ना, उसको चेक करते हैं, उसका स्टक का कोड आया हुआ है, ठीक है। बाहर निकालो, कपड़े निकालो। हम मार के जाएंगे।